Happy Navratre to all. If you like the video, like, share and subscribe. Go. गंदे से मुंह वाले कालू उठ जा अब। कौन चिल्लाता है? अब अपना काम करना। तेरी कौन सी भाभी भगा के ले गया मैं? जीना आराम कर रखा है इसमें तो कौन है? आज तो अंजन का व्रत होगा। अबे मेरे को तो अभी से भूख लग गई यार। एक तो नींद नहीं खुली, व्रत भी ऊपर से। भूख लगी है, भूख लगी है। एक काम करता हूँ, दोस्तों के पास चला जाता हूँ, वही कुछ कर सकते हैं। आ रहा हूँ मैं दोस्तों। आमिर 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 ले ले बाबा। आमिर भाई बहुत मस्त है, खा ले एक बार। Run. आमिर Run. क्या हो भाई, कहाँ जा रहा? यार आमिर ने धोखा दे दिया आज। किस चीज के लिए? अरे यार चिकन खिला रहा था मेरे को नवरात्रि के दिन। अपन पार्टी दे रहा, पार्टी। तू मेरे साथ रह, ले चिकन वाले मोमोज। Oh no! क्या हो गया? चिकन वाले मोमोज हैं। अरे भाई अंजन भाई, कहाँ कहाँ क्या हो गया? यार सबने धोखा दे दिया। क्या हुआ? तू ही सच्चा दोस्त है मेरा। सुन यार, चिकन ना सस्ता हो गया है, चला चिकन खा के आते हैं। क्या हो गया बे? लौड़े? कुछ नहीं पापा, कुछ नहीं। बोलना, बोलता क्यों नहीं था लौड़े? बता रहा हूँ। मेरा दोस्त चिकन नारा था, उसने मुझे नहीं दिया। रात्रि की वजह से मैं नहीं खा पाया। बेटा क्या बोल दिया तूने? काय दो बड़े रो रहे हैं? क्या बात हो गई? बुड्ढा तू क्यों रो रहा है? इसका मेरा लल्ला रो रहा है, कोई बात नहीं। तू क्यों रो रहा है? बुड्ढा तेरी तो तेरी बुड्ढे खाल उतार दूंगी, रुक जा तू। तुम रहने दो, तुमने मेरे को हमेशा मारने के लिए आ जाती हो। Oh no! कोई गलती नहीं मेरी, मेरे को मत मारो।
गाइस, अगर आप भी चिकन लवर हो तो सारे चिकन लवर को शेयर करो।